पुडुचेरी से गुड मॉर्निंग। ये उनका सचिवालय है। यहाँ जैसा कि आप जानते हैं ये यूनियन टेरिटरी है। जैसे हाल ही में अभी लद्दाख और कश्मीर जम्मू को बनाया गया है, तो वैसे ये यूनियन टेरिटरी है बहुत पहले से। यहाँ गवर्नमेंट जो है लेफ्टिनेंट वो वगैरह लेफ्टिनेंट गवर्नर वगैरह। और थोड़ा सा पलट जाऊँ तो ये दूर तक समंदर ही की लहरें और समंदर और जीवन यहाँ तक देख सकते हैं। पुल है। एक झलक आप सबके लिए। पौंडीचेरी समुद्र के किनारे एक छोटा सा टापू। और बिल्ले